ये जो है ना, इसका बहुत आसान तरीका है निकालने का। इसको प्लेट खोलो, ये वाली भी प्लेट खोलो, टेंशनर खोल लो इसको। ये जो मेन पुली है, टेंशनर खोलने के बाद थोड़ा इधर टर्न करना है, इधर। उसके बाद इधर ये चेन लूज हो जाती है। ये जब ये लूज हो जाती है, इसके 3 बोल्ट खोलो। फिर इसके इस वाले में और इस वाले में, दोनों में 12 नंबर का बोल्ट थोड़ा थोड़ा टाइट करके ये बाहर आ जाता है। ठीक है, अब इसको लगा दिया है। लगाने के बाद इधर इसको वापस ऐसे घुमा लेंगे, उसी पोजीशन पे चेन टाइट हो जाएगी। टाइट होने के बाद में फिर इधर बल्ब लगा देंगे। बल्ब लगाने के बाद प्लेट लगाओ, गाड़ी स्टार्ट करो। पानी वानी चेक कर लेना पहले, बल्ब लगाने से पहले पानी डाल के इधर चेक कर लेना लीक तो नहीं है।